नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रतापगढ़ फिटनेस। हम हैं राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं, अगर आपको ठंड के सीजन में लगातार खांसी आ रही, बहुत खांसी आ रही, हिला देने वाली खांसी आ रही है, या रात के समय में आपको खांसी आ रही है, झकझोर दे रही शरीर, बहुत दिक्कत हो रहा है, तो भूल कर भी कुछ गलती न करना, कुछ चीज़ें न खाना भूल कर भी, जिससे आपको अधिकतर जो है खांसी पकड़ रखेगी, आराम नहीं होगा, परेशान होते रहेंगे। तो क्या है, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है, नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर हम बात करते हैं कि खांसी के बारे में, खांसी अधिकतर ऐसा देखने को मिलता है कि बहुत तेज़ी खांसी आ रही है, लोग जो है परेशान हो जा रहे हैं, दिक्कत हो रहा है। तो जो हमें नहीं करना चाहिए, कुछ ऐसे चीज़ें हैं, जैसे कि हमने देखा है कि कई लोग जो हैं पानी जो पीते हैं वो ठंडा, फ्रिज का पानी अभी भी लोग पीते हैं, ठंडा पानी पीते हैं। उनका कहना है कि अगर हम ठंडा पानी नहीं पीते तो प्यास नहीं जाती। अगर ठंडा पानी पी रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। ठंडा पानी भूल कर भी मत पीना। ठंड के सीज़न में एक तो ऐसे मौसम भी ठंड है, और ठंडा पानी पी रहे हैं तो खाँस के आपकी हालत ख़राब हो जाएगी। हो सके तो गुनगुना पानी रखिए, पानी को गर्म हल्का गुनगुना करके रख लीजिए, उसको हल्का गुनगुना रहे तभी पीजिए। वो आपके लिए बहुत फ़ायदा होगा, बहुत बढ़िया रहेगा। इससे आपको खांसी में जल्दी आराम मिलेगा, और आपकी जो खांसी बार बार आ रही, रात में आ रही, दिन में आ रही है, दोपहर में आ रही है, इससे बहुत बढ़िया आराम होगा। अगर आप परहेज़ नहीं करते, दवा भी नहीं काम करती। आप जैसे परहेज़ नहीं करेंगे तो दवा भी काम नहीं करेगी। और चिकना चीज़ों से दूरी बना कर रखिए, जैसे घी हो गया, दही हो गया। ठंडी चीज़ें मत खाइए, ठंडी तासीर की चीज़ें नहीं खाना है। अगर ठंड तासीर की चीज़ें खाएंगे तो भी आपको खांसी नहीं जाएगी और खांसी ज़्यादा आने लगेगी। तो इसे जो है ख़ास जो है आपको देखना है। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।